दुनिया का सबसे महंगा कबूतर जिसकी कीमत इतनी है कि जिससे आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं बल्कि कई लग्जरी कार्स खरीद सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रेसिंग पिजन की। लेकिन याद रहे कि ये वो पिजन नहीं है जो आमतौर पर लोग अपने घरों पर रखकर उड़ाते हैं। ये पिजन्स 1 या 2 किलोमीटर की रेस नहीं करते, बल्कि ये 100 से 1000 किलोमीटर की रेस करके वापस घर आ जाते हैं। रेस की शुरुआत होती है खुले मैदान से, जहाँ पर इन सारे कबूतरों को एक साथ छोड़ा जाता है और साथ ही साथ इनके पाँव में एक डिवाइस लगाई जाती है जो कि इनकी लोकेशन और इनके घर वापस आने के टाइम को नोट करती है। रेस के दरमियान कबूतरों को शिकारी परिंदों का सामना करना पड़ता है, जैसे कि पेरेग्रिन फैल्कन, जो कि दुनिया का सबसे फास्टेस्ट बर्ड है। ये कबूतरों पर 390 किलोमीटर